fundamental rights. When asked who funds us and who we represent, our answer is easy: the people. Thus, it is important that the core base of our financial support comes from a donor base of ordinary internet users like you. So please consider donating to us. For more information, please visit internetfreedom.in/donate. You'll find a link in the chat as well. I will now hand over moderation this call to my colleague, Tejasi. Tejasi, please go ahead. Thank you, Rohan. Once again, good evening and a warm welcome to everyone who's joining us today. I am Tejasi Panja, Capstone Fellow hosted at IFF, and I will be your moderator today. Before we begin, I would like to inform everyone that this discussion is being live streamed for the public to watch. However, after we are done with the discussion, we will turn off the live stream and allow IFF members to ask questions to the panelists directly. So if you want to participate in such discussions going forward, please consider becoming a member today. Before we move ahead, I'll go over the structure of the event and some housekeeping rules. We will start off the event by interacting with gig workers who have joined us today. We will then discuss the legal aspect of this new paradigm of work with Gautam Bhatia. Moving forward, we will discuss the broad areas where policy frameworks are needed with Nandini Chami. And finally, we will hear from Mr. Spandan Pratyush, who has been working very closely with gig workers and labor unions. Our discussion will be concluded by Honorable Member of Parliament, Mr. Binoy Vishwan. I will introduce the speakers as and when we start our discussion with them. We will then move towards a more unstructured discussion wherein we will ask questions that have been sent to us by the audience attending through live stream. Again, I'd like to reiterate that we will turn off live stream post that. IFF members will then directly get to chat with the panelists, as I stated earlier. Please note that we will be holding the entire discussion under Chatham House rules. For clarity, I'll post the Chatham House rules on the chat. I think now we can start the event. Today's event is titled Gig Work and Exploitation in the Digital Age. The condition of India's gig work and platform-based workers have been the focus of much public debate in the recent past. India's gig workers have increasingly taken to social media to complain about their plight. And a lot has been written and spoken about the very valid and persistent concerns of such workers, such as long hours, low incomes, denied benefits and welfare nets afforded to employees, etc. But we want to use today's event to focus the discussion on data rights afforded to these workers by these platforms. To start off the event, we have some very special guests with us. We have gig workers, employees of Urban Company, a very well-known app-based platform. Before we start our discussion with them, I would like to inform everybody that we will be conducting this discussion in Hindi. सबसे पहले एक दिन रुकी थी, नाइट में भी रुकी थी, एक दिन में भी रुकी थी। तो पांच लड़कियों के नाम लीगल नोटिस आए हुए थे। उन्होंने अभी मेरे को इन्होंने मार्च तक काम दिया। अभी बीच में इन्होंने तीन से चार बार मेरे फिल्टर्स हटा दिए। यानी कि बार बार बीच में ये भी था, मेरी सासू माँ भी एक्सपायर हो गई थी तो मैं पंजाब चली गई थी, उसका गैप हो गया। तो उन्होंने फिल्टर उन्होंने मैंने हेल्पलाइन पे पूछा कि मेरे फिल्टर क्यों हटाए गए हैं। तो उन्होंने कहा कि आपके ना वैसे प्रॉब्लम हो गई, क्या नाम है, टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसलिए हट जाते हैं, काफी दिन तक छुट्टी पे रहते हैं तो आप तो इसलिए हट जाते हैं। मगर वो जानबूझ के हटाए गए थे, कभी ऐसे होता नहीं है, ना आज तक हुआ है अर्बन कंपनी में। इन्होंने एक ये नया रूल निकाला है किसी को काम ना देने का। उसके बाद उन्होंने क्या किया, थोड़ा मैंने फिल्टर जैसे तैसे लगवाए, 15-20 दिन काम दिया, उन्होंने फिर से मेरे फिल्टर हटा दिए। यानी कि परेशान करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने तब से ही। उसके बाद मैंने फिर उनको, यानी कि ये समझ लो मार्च में, 12 मार्च को इन्होंने मेरे प्रॉपरली काम देना बिल्कुल बंद कर दिया। आईडी ओपन थी, फिल्टर हटा दिए थे। मैं रिक्वेस्ट करने गई अर्बन कंपनी में, वहाँ के सीएम से, कैटेगरी मैनेजर से रिक्वेस्ट करी, उनसे जो सीनियर होते हैं उनसे रिक्वेस्ट करी, कान भी पकड़े मैं कि मेरे से गलती हो गई, मैं मुझे माफ कर दीजिए, मुझे काम चाहिए, ये सब चीजें मैंने बोली उनको। मैं कि आगे से नहीं होगी, अगर जो ऐसे कुछ प्रॉब्लम हुई तो आगे से नहीं करूंगी मैं कभी भी। मगर उन्होंने मेरी एक भी नहीं सुनी। उसके बाद उन्होंने बिल्कुल, यानी कि 16 तारीख को इन्होंने क्या लगा कि इन्होंने मीटिंग के बहाने से मुझे बुलाया कि मैडम आपकी 16 तारीख को मीटिंग है। पहले तो 15 को थी, उसके बाद उन्होंने वो 15 तारीख को कैंसिल हो गई थी सक्सेशन प्लान के लेके।
तो 16 तारीख को जब मैं गई थी ना उसमें, तो उन्होंने मुझे मीटिंग में ही नहीं बैठने दिया। गार्ड से बोल रखा था उन्होंने कि ज्योति रानी आए तो उनको मीटिंग में ना आने दें और उसको यहीं बैठा के रखें। तो मैंने जब गई तो गार्ड ने वैसा ही किया, तो मैं गार्ड से पूछ रही सब लोग तो अंदर जा रहे हैं मीटिंग के लिए, मुझे क्यों बिठा के रखा हुआ है यहाँ पे। तो कह मैडम आपसे सर बात करेंगे, हमको अलाउड नहीं है आपको अंदर भेजना, ये ऊपर से ऑर्डर आया हुआ है, ये चीजें बोली उन्होंने। बट मेरे को तो समझ में ही नहीं आया था, मेरे को ये नहीं लगा था कि हाँ इन्होंने मेरे को आईडी ब्लॉक करने के लिए बुलाया है या कैसे बुलाया है। मैं बहुत अच्छा काम करती हूँ, मैं बुकिंग कम से कम 40-50 बुकिंग करती हूँ मैं महीने की, बल्कि 60 भी करती हूँ। उसके बाद रेटिंग मेरी अच्छी है, हर चीज मेरी अच्छी है, सब चीज काम प्रॉपर करती हूँ, रिस्पॉन्स रेट अच्छा है और रेटिंग भी 4.60 चल रही है मेरी। और उन्होंने क्या करा, काम उन्होंने पूरा बंद कर दिया मेरा। फिर 16 तारीख को जब मैं गई हूँ, उन्होंने कहा कि मैडम आप ज्योति रानी, क्योंकि वो मेरे को ना ही शकल से जानते हैं ना मेरे फोन नंबर से जानते हैं, कभी मैं किसी ग्रुप में एक्टिव नहीं हुई हूँ उस नंबर से जो मेरा आईडी नंबर उसमें है। तो उसके बाद मैंने कहा कि मेरे को मीटिंग में क्यों नहीं जाने दे, मेरे को रीजन तो बताओ, कुछ तो रीजन बताइए, मेरे को मीटिंग में क्यों नहीं जाने दे रहे, मेरे को बैठने क्यों नहीं दिया जा रहा, मैं गार्ड से बार बार पूछ रही हूँ। फिर एक सर आए, अच्छा उन्होंने एक लिस्ट ली हुई थी, 30-40 लड़कियां थी, वो गार्ड ने मुझे बताया है उसमें 30-40 लड़कियां हैं जिनको ऊपर से ऑर्डर है कि आप उसमें अर्बन कंपनी में घुसे नहीं, नहीं देना है, यानी कि अलाउड नहीं है। और गार्ड ने ये भी बताया कि मेरे को उन्होंने बोला, मैंने सबसे इंसिस्ट करी कि मेरे को रख लो, मेरे को रख लो। और ये भी बोला उन्होंने, कहा कि मैंने आनंद दुहेजा से भी बात करी जो उनके को-फाउंडर से नीचे पोस्ट पे होते हैं, उनको भी रिक्वेस्ट करी। उन्होंने कहा मैडम जब तक केस चलेगा जब तक हम कुछ नहीं कर पाएंगे, केस भी अब उन्होंने वापस ले लिया तभी भी उन्होंने कुछ नहीं कराया। वैसे भी उन्होंने उसके बाद तो मेरी 16 तारीख के बाद प्रॉपर आईडी बंद कर दी है, मेरे पे झूठा आलगन लगा दिया है कि आपकी पुअर क्वालिटी, यानी कि मेरे को सिल्वर उसका भी सर्टिफिकेट मिल गया है तो उन्होंने इतना इतना लगाया कि पुअर क्वालिटी थी तुम्हारी। मैं पूछती हूँ कि मेरी पुअर क्वालिटी कैसे, प्रोडक्ट तो मैं आपसे ही लेती हूँ, मैं सामान आपसे लेती हूँ, हमारी ड्रेस आपके यहाँ से आती है, हर चीज हमारे आप वहीं से आती है, तो पुअर क्वालिटी किस चीज में मुझे बताओ तो सही, मुझे पता चलना चाहिए। तो उन्होंने कुछ नहीं बताया कि ऐसे नहीं बताते हम कि किस बात में पुअर क्वालिटी है, हम कैसे बता दें आपको, मैम ऐसे मेंशन ही नहीं हो रखा है इसमें, हेल्पलाइन वालों ने ये बात बोली है। उसके बाद क्या करा उन्होंने, मैंने खूब रिक्वेस्ट करी, यानी कि मैसेज भी करा, अभी मेरे को अभिराज को भी मैसेज करे, उन्होंने रीड करा बट उन्होंने कोई रिप्लाई नहीं करा, बल्कि और ब्लॉक कर दिया है मुझे जो को फाउंडर है वहां के, यानी कि मालिक है, उन्होंने कुछ भी रिप्लाई नहीं करा, झूठ झूठ बोल के इन्होंने ये सब चीजें करी। इतनी प्रॉब्लम हो रही है हम लोगों को घर चलाने में, इन्होंने मेरे को गुड़गांव शिफ्ट करा, मेरे को मेरी फ्रेंड को यहाँ पे कि आप यहाँ पे ज्यादा काम है आप वहाँ पे शिफ्ट हो जाइए, ये लोग शिफ्ट कर देते हैं, 2 महीने का एकोमेंडेशन देंगे, एकोमेंडेशन भी दिया मगर 2-3 महीने के अंदर में दिया, उन्होंने हर महीने का नहीं दिया, यानी 2 महीने का बोलते हैं तो दूसरे तीसरे महीने में आया वो। इस तरीके से ये परेशान करते हैं हर तरीके से, यानी कि इन्होंने टॉर्चर करना स्टार्ट कर रखा है। सब्सक्रिप्शन प्लान ये कि आपको 2400 का सब्सक्रिप्शन प्लान लेना ही पड़ेगा, पहले ये था कंपलसरी था हर किसी के लिए, इसीलिए हम लोग हड़ताल में बैठे थे। और कंपलसरी नहीं होता तो हम जो अब इन्होंने करा है कि कोई ले सकता है कोई नहीं ले सकता, जिसकी मर्जी है वो लेना चाहे, जिसको कम काम करना है वो ना ले। मगर उस टाइम पे ये भी बोला था अभिराज सर ने, अगर जो सब्सक्रिप्शन प्लान लेते हैं और अगर जो उसमें से एक भी बुकिंग टारगेट की नहीं करते हैं और आपकी छूट जाती है तो वो कहते हैं कि आपके पैसे सारे खत्म हो जाएंगे, यानी कि हम खा जाएंगे, इस तरीके से बोला उन्होंने। और मगर इन्होंने ना इतना ज्यादा टॉर्चर किया हुआ, हर लड़की के साथ 40,000 से 50,000 की किट लेते हैं ये लोग, सामान वहीं से बर्डन करते हैं। आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं या पार्लर है आपका, आप खुद बंद करके आएंगे 3-4 महीने तक, आप कहीं भी जॉब नहीं करेंगे, यानी कि हमारी कंपनी को छोड़ के नहीं जाएंगे बिल्कुल भी। इसी वजह से हमारी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कंपनी कभी किसी की सुनती नहीं है, ना ही इस पे कोई कानून है। ये हमारे बैंक में भी पैसे आते हैं मगर इनके ऊपर कानून बनना बहुत जरूरी है मैम। जी बिल्कुल ज्योति जी, मैं आपके भावनाओं को समझ रही हूँ। मैं दरख्वास्त करूंगी कि जो बात और मैम एक चीज और, मेरे साथ इतना बड़ा हादसा हो चुका है, यानी कि मैं 5 से
ये समझ लीजिए पूरे पूरे साल भर मैं बेड रेस्ट पे रही हूँ, नलकी के साथ, टॉयलेट ब्लैडर के साथ रही हूँ। मेरे 2 महीने में 2 बड़े बड़े ऑपरेशन हुए हैं, मेरे यूट्रस रिमूव हो गई है, मेरे गोल ब्लैडर भी नहीं है, मेरा बच्चा भी एक्सपायर हुआ, मगर आज तक उन्होंने ये तक नहीं पूछा कि ज्योति आप 1 साल में क्या प्रॉब्लम हुई थी आपने, यानी कि उन्होंने ब्लॉक मार दिया पहले, यानी कि मैं प्रेग्नेंट थी उस टाइम पे, उन्होंने ब्लॉक मार दिया, बल्कि मैंने ब्लॉक करने के लिए बोला ही नहीं था उनको कि मेरे को ब्लॉक करो। खुद से ब्लॉक करते हैं ये, हर किसी को अपनी मर्जी से चलाते हैं हर चीज। और उन्होंने ये तक नहीं पूछा कि ज्योति तुम्हें कुछ फंड चाहिए या तुम्हें वो इंश्योरेंस वगैरह कुछ ले लो, इन्होंने कभी कुछ नहीं बोलते, ना प्रेगनेंसी में या कुछ भी हेल्थ इशूज, किसी को कितनी चोटें लगी हैं, किसी को कोई हेल्प नहीं मिली आज तक अर्बन कंपनी में, बल्कि ये चीज होनी चाहिए। जी बिल्कुल बिल्कुल ज्योति जी, मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपके बात से। कुछ कहना चाहेंगे इस बारे में, कुछ अपने अपने किस्सों के बारे में? हाँ जी मैम, कहना चाहते हैं बहुत कुछ हमने झेला है इस कंपनी में आने के बाद। पहले तो जब हम ज्वाइन करते हैं इस कंपनी के अंदर, मैं थोड़ा सा स्टार्टिंग से बता देती हूँ आपको। यह हमें ज्वाइन करवाते हैं, हम कहीं पे भी जॉब कर रहे होते हैं या अपना बिजनेस कर रहे होते हैं या पार्लर चला रहे होते हैं, पहले ये हमें कन्वेंस करके वहां से उठा के अपनी कंपनी में लेकर आते हैं, हमें ट्रेनिंग देते हैं, जॉब देने के लिए वादा करते हैं। और इनकी एक शर्त होती है कि आप ना इस कंपनी को छोड़ के जा नहीं सकते, ये हमसे बॉन्ड साइन करवा लेते हैं, लेकिन उस बॉन्ड का हमें कोई कॉपी नहीं दी जाती, इससे हमें पता ही नहीं है कि हमने हमसे सिग्नेचर करवाते हैं इस सिचुएशन के अंदर, कि वो पेपर हम पढ़ ही नहीं सकते कि उन पेपरों पे आपने क्या लिखा हुआ है। इतना ज्यादा एकदम से प्रेशर डाल देते हैं, 10-15 लड़कियां उस टाइम ग्रुप में होती हैं, हमसे बॉन्ड साइन करवा लिया जाता है कि आप कहीं जॉब छोड़ के नहीं जाओगे, लेकिन जब इनको निकालना होता है हमें बिना बताए हमें ब्लॉक कर देते हैं। हमें पता ही नहीं होता कि रीजन क्या है कि हमें, हम एक तो हम लगातार काम करें और अचानक ही हमें जॉबलेस करके, बेरोजगार करके घर बिठा देते हैं, रीजन क्या कोई बताता ही नहीं है। और जैसे हमें ब्लॉक किया जाता है, हम किसी से कांटेक्ट नहीं कर सकते, हमारे सारे कांटेक्ट नंबर बंद कर दिए जाते हैं। हमारा हम कांटेक्ट कर सकते हैं ऐप में जाकर, जो अर्बन क्लब की पार्टनर ऐप है उसमें जाकर हम इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जैसे हमें ब्लॉक करते हैं उसका हम इनसे कोई कांटेक्ट नहीं कर सकते। जब इन्हें निकालना होता है हमें अचानक से निकाल देते हैं, लेकिन जब हम छोड़ना चाहें, हमें कोई अच्छा ऑफर आता है तो हम नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इन्होंने हमसे साइन करवा रखे होते हैं। हमारे अगर पुलिस भी आती है, अगर हम जाते हैं तो ये पुलिस पुलिस एक्शन भी ले लेता है हमारे ऊपर, लेकिन हम इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले सकते, क्योंकि हमारे पास कोई अथॉरिटी नहीं होती, हमारे पास कोई प्रूफ ही नहीं है कि हम जॉब कर रहे हैं अर्बन क्लर्क के साथ, हम इनके एम्प्लॉई हैं। हमें पार्टनर का दर्जा दे दिया जाता है कि आप यूसी पार्टनर हो, लेकिन पार्टनर के लिए हमें क्या बेनिफिट्स है? कोई बेनिफिट्स नहीं होते हमारे पास। हम इनसे प्रोडक्ट हम इन्हीं से खरीद सकते हैं, हम बाहर से कोई प्रोडक्ट नहीं खरीद सकते। हमारे क्रेडिट इतने कट होते हैं, क्रेडिट मीन्स हमारे पैसे को क्रेडिट करके कट करते हैं, हजारों पेनल्टीज लगाते हैं, पता नहीं किस किस चीज की पेनल्टीज लगाते हैं हमारे ऊपर, मतलब ये चारों तरफ से ना, मतलब हमें ठग रहे हैं। मैं 2017 में जनवरी में मैंने ज्वाइन किया था इनके साथ, तब से लेके आज तक मैंने लगातार काम किया, लेकिन बीच में मेरी डिलीवरी हुई ना, जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तो हमें कोई मैटरनिटी लीव नहीं दी जाती, कोई हेल्प नहीं की जाती आगे से, अगर हम रस्ते में हैं, हमारा एक्सीडेंट हो गया, कोई हेल्प नहीं है, अगर आप मर जाओ, कर रहे तो कर रहे हो, मर रहे तो मर जाओ, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई इमरजेंसी होती है, कोई हमारे साथ, हम क्लाइंट के घर जा रहे हैं, हमारे साथ कुछ गलत होता है, या वहां हमारी कोई हेल्प नहीं करते, हमें कहीं से कोई हेल्प नहीं मिलती अर्बन क्लब की तरफ से। और सबसे बड़ी दुख की बात यह है, हमने 4-4, 5-5 साल इनके साथ काम किया, लेकिन इन्होंने अचानक हमें बेरोजगार कर दिया, वजह कोई वजह ही नहीं है। इन्होंने लड़कियां इतने सारे इस कंपनी में ले लिए, किसी के पास देने के लिए इनके पास काम भी नहीं बचा हुआ है। हम पूरे पूरे दिन वेट करते हैं, काम आ जाए, काम नहीं आता। और जब इनको इनके पास जब काम आता है और हम काम नहीं ले पाते, चाहे हम सिक है, हम बीमार है, हम कुछ भी प्रॉब्लम है, तो भी हम पे पेनल्टीज लगा देते हैं ये। इन्होंने मेरे को डिलीवरी हुई थी मेरी 2019 के अंदर, तब से इन्होंने हमें मुझे ब्लॉक करके रखा हुआ था। मेरा बेटा 2.5 साल का हो गया, इन्होंने कोई मुझे जॉब नहीं दी, मैंने इतनी रिक्वेस्ट की कि मेरी आईडी ओपन कर दी जाए, 4 महीने की 6 महीने की लीव ठीक थी, लेकिन इन्होंने नहीं दी। 2 साल तक इन्होंने ब्लॉक करके रखा गया मुझे। उसके बाद जब इन लड़कियों ने, ये ज्योति वगैरह इन सब लड़कियों ने जब हड़ताल की थी, उसके बाद इन्होंने प्रेशर में आके मेरी आईडी अनब्लॉक करी। 2-3 महीने हमने काम किया, उसके बाद इन्होंने फिर से, जब ये दोबारा स्ट्राइक हुई है, एमजी प्लान करके एक प्लान लेकर आ रहे थे, मिनिमम जॉब गारंटी, उसका मतलब ये था मिनिमम हम आपको
40 जॉब देंगे और आपको 5,000 रुपए देने पड़ेंगे। ऐसे करके इन्होंने प्लान लाया जिसका सब लड़कियों ने विरोध किया कि हर कोई लड़की 40 जॉब नहीं कर सकती है। आप हमारी पैसे पेनल्टी फीस काट लो, पेट्रोल फीस काट लो, लेकिन इन्होंने और बोलना चाहूंगी इनके इनके यहाँ पे यानी कि ये भी था, अगर जो कोई किसी की किन्नर की, किसी की बॉयज की, किसी की भी वो आती है ना या होटल की बुकिंग्स आती हैं, तो ये उनको जबरदस्ती बोलते हैं कि करके आओ। अगर जो हम वहाँ फर्स जाएं या किसी भी वजह से, तो वो उन पे कोई ना ही फोन नंबर मिलता है, ना कोई SOS नंबर है हमारे पास, कुछ नहीं है। यानी कि हम फंस जाएंगे, हमारे साथ कुछ भी हो सकता है, हमारे साथ रेप हो सकता है, हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। आप लोगों ने जो बातें कही हैं वो बिल्कुल बहुत ज्यादा मतलब समस्त यामक है। मतलब इस बात पे हमें बहुत जरूरी कि हम आपकी आवाज सुने, हम सब अब आपकी आवाज सुने। बट अभी थोड़े थोड़े देर के लिए हम जाएंगे मिस्टर बिनॉय विश्वम के पास, उनको थोड़ी समय की बात है, उसके बाद हम बिल्कुल आपके पास वापस आएंगे और आपसे बातचीत करेंगे। So sir, first of all, welcome again. I'd like to introduce you. Member of Parliament Binoy Vishram is the Rajya Sabha member representing the Communist Party of India. He is also the National Secretary member of CPI. He was the former Minister for Forests and Housing in Government of Kerala. Mr. Vishram has brought up crucial points of discussion related to digital rights in the Parliament and otherwise. We are very grateful for your attendance today, sir. Thank you very much, Tejasvi. So we've heard... Am I audible? Yes, sir, you are. We can hear you. So, sir, we heard talk about the lived experiences. Yes. I could listen to them. Yes, sir. And with the company of Rohin and some other of his friends, yes, I know a bit about the gig economy. And I have a close comrade of mine, Rahil. He's also assisting me in cooking the issues. They have youngsters like Rihan, who helps me and stands beside me. In this meeting also he's participating. My feeling is not of a technical nature. I represent the work. Course. In that way, I can tell you I am up to an extent active in the trade union movement also, to an extent, not a full timer, but I have that experience also. So with this interest of mine for the cause of the workers, I tried to understand about the gig economy and the problems faced by the gig workers. I don't know every details of that, but I have an idea of what is happening around. The other day, maybe 10 days or 14 days back, I raised this issue of the gig workers in the parliament. I think that I may be the first man in the parliament, the Rajya Sabha at least, to raise the issue of the gig workers. The Lok Sabha, I think somebody else might have. But in Rajya Sabha, I think I am the first. Not to become the first in this regard, but because of my concern for the issues, I thought of doing it. My experience is that when we raise an issue of the workers of various sectors or some common issues in the parliament, my experience says that somebody would call me the next day to explain to me their experience, their grievances, their aspirations, and sometimes they even tell us that what they expect from us to do for them. This is my experience always. But to my surprise, this time when I raised the issue of the gig workers, I thought that so many young people will call me the next day. And I was a bit afraid also,
if they all will ask me to do certain things, whether I can find my time, whether I can help them by answering all their genuine questions, I was a bit afraid. But the surprise is that till this day, nobody from the workers called me. Nobody, not any message came to me. I don't know why, I don't know how, but it happened. Maybe they, in their busy schedule of life, might not have heard of it, that an MP in the Rajya Sabha have raised their issues. They may not be aware of that. I believe that this initiative will lead to something. And this is a very cruel form of exploitation. When we go to the age of IT or digital economy, I have heard many of my friends in that field. They were very vocal in telling me, very transparent, very genuine, very honest. And some of them even went to the extent of telling that they are keeping the people safe from exploitation also, because it is very much truthful, and to an extent it can control the cruel form of exploitation of the workers. I have heard of it some years back. But now, before our eyes, we are seeing that digital economy has come to a stage that it has paved the way for exploiting the downtrodden, the workers. And it is being done in the gig economy in a large way. And some experiences were mentioned here by the two young ladies out of their life conditions. They are not exceptional. They are the rule. They represent tens of thousands of young people in the field of digital economy who are thrown to the exploiting hands of the people who manage them. They're very, very cunning way, I should say. Are you workers? If somebody asks a gig worker, I don't know what he or she will answer. They have no trade unions in many parts of the country. Spontaneously, in some places, they came to the resistance paths out of their compulsions. When all their patience have ended, they came to question this brutal treatment that they are faced with. In some places, one or two or three places, it has happened. But till this day, they don't have a trade union to take up their cause. I can only imagine what are the limitations. The moment they think of it, not to have a meeting, the moment they begin to think of it, this digital economy or the so-called digital way of transparency and the masters who control all these affairs, they will come to know it. Because all their life, all their activities, all their movements, all their phone conversations, everything is being taken note by somebody. And that somebody, I don't know who they are. Only the algorithms know who they are. But they are there. A big brother like a system watching everybody. The novels we have read about the big brother watching every movement of every others. And this big brother is there in the field of gig economy to a great extent. Why you are not legally allowed to be tamed even as worker? The rules regulating your activities are telling that you are not worker. You are skilled professionals. It's elevated you are. All of a sudden, all of you have become professionals. That too, skilled professionals.
like an IT professional who is earning much, much more than you, whose conditions are maybe better, but the exploitation is there also very much in high. But in that way, gig workers are very consciously and very tactfully are being called as skilled professionals, and it is not aimlessly they are doing it. With an aim, with a purpose, they are doing it. And that purpose is that they should be kept outside the framework of unions and unionization. You should not be organized as a worker. Even the labor reforms that they are talking about, the labor codes, the whole attempt is to see that the workers are not organized. Workers are not allowed to talk about their rights. The workers are not supposed to come in the social realities of today. And the labor code has become instrument for that. In that way, I should call it, it is in a sense anti-labor codes, not labor codes. In the screen, I can see Nandini. I don't know who she is. In the bracket, I could read IT for change. I share that dream of her. That's a great dream. I'm very sure Nandini is also aware that that dream is not true. She might be sincere in that dream. I am hopeful for that dream. But that dream, we don't know when it will come true. IT is not for change. Very easily, the people who were exploiting the people, they have learned the art and science or the IT also of exploitation in this field also. Information technology is very easily have become a very powerful tool in the hands of big capital all over the world. All over the world. We are reading it every day. The transactions of billions and billions of dollars in the field of IT, in the name of profits or capital sharing or ownership participation, partnership deals, portfolio transactions, all that we are having knowledge in our days. So I think that the young people and their imaginations of IT, which will pave a way for change, is still far away from us. And I think that this is the beginning. And I hope that if this meeting will help somebody in the gig economy to understand the living conditions through which they are passing through, and if they take an initiative among themselves, I don't know, I don't want to throw them out from their jobs, because she was telling the next day she or he will be asked to go out, or he need not come, then task sheet will come, then they will evaluate their work in a different way. And I know the difficulties. As a veteranist, I know how much difficulties they have. But still, I think that this time to think about how to make use of this technology itself for helping the workers, not in a humanitarian consideration only, but with a feeling of rights. The workers' right, the man or woman's rights, that right are very important. And gig economy is now playing a very big role in the new style of exploitation in our country. I wonder always when I see persons on the Delhi roads or any roads in the country, those people, young people, driving through the busy streets on a motorbike, how quickly they are passing through. And they have no time to wait for anything. Many of them are facing with accidents. And are they compensated? Are they properly taken care of? Are they taken to the hospital? Are they paid for their leave on that days? Maybe 1 month or 2 months they have to be on the ill beds. Are they taken care of by the employers? Who their employers are? What is the relationship between this worker and the employer? What rights he has? They talk about the agreements. That agreement is mostly talking about the employer's control over the worker in every walk of life. All the movements, all the rates, all the deeds, and all the routes, even during the off hours,
even after her or his work, he can be peeped into his life, like her lives can be peeped into by the concerned people whom I called in the beginning the big brother, maybe a big sister. And that big brother is also controlled by some other big brothers, still big brothers. The final, at the end of the day, I don't know who is the final big brother. I would say that final big brother is the rich of the world, the big capital, the exploiting class, and the government in the country today is paving everything good for them. And they are talking a lot about the poor people, the workers, but their concerns, their sorrows, their anxieties, which are so many in number, are all anxious, and that anxieties can be seen on their face when they drive through the busy roads. And that has to be brought to the knowledge of the society, that has to be taken to the authorities, and there should be a moment for the rights of the gig workers. And I think this platform of IP itself can play a platform of the workers to come together, to share their anxieties and anguishes, and to look forward how we can further take up our cause to the countries, societies concerned, and bring it to the tables of the authorities. They will not naturally open their eyes, but we have to make them open their eyes. For that, their strength, their unity, their action, all are needed. And I think that this is the beginning of using this platform to tell them, to inculcate in them that high time for them to think about the ways to overcome these hurdles. Hurdles are so many. And I can tell you in whatever little way I can be of help to you, of the gig workers, I'll be glad to be with you. Not that I'm a savior, not that I will do everything, but as a sincere man, human being, I think that I will be with you with all my little abilities. Thank you very much. Thank you, Mr. Vishwan. Firstly, thank you for voicing your support for the community. I think that would mean a lot to them. And you've also made some very pertinent and very important points covering a range of issues faced by these workers. We too are hopeful that this dream of IT for change will soon turn into a reality. Thank you, sir, for your valuable time and insights on the matter. We would once again like to express our gratitude to you for attending this event as a guest speaker. I will be with you for some more time till the telephone comes to me. I will be with you. Yes. And when that phone comes, suddenly I will go away. Excuse me. Absolutely, Mr. Vishwan. Okay. Our next speaker is Mr. Gautam Bhatia. Gautam, thank you for joining us today. We are very happy to host you and hear from someone with your expertise. Thanks for calling me. Gautam Bhatia, well, I don't think he needs much introduction, but let me introduce him nevertheless. Gautam Bhatia is a constitutional law scholar as well as a science fiction author from India. He was part of the legal teams involved in the right to privacy judgment, the Aadhaar constitutional challenge, the challenge to Section 377 of the Indian Penal Code, among numerous others. His work has been also cited by the Supreme Court on several occasions. So, Gautam, gig work being a relatively new form of workforce engagement still remains untested in Indian courts. With the absence of specific legislations, gig workers cannot claim consequential benefits. The Indian legislature introduced the gig workers in one of the draft labor code bill, the Code on Social Security 2019. Although the code makes an effort to formulate social security schemes for gig workers, yet in its current form, the code intends to give rise to several pertinent legal challenges. Can you elaborate on the legal and regulatory challenges that emerge in this new paradigm of work from a data rights standpoint? Should I try to speak in a mix of Indian English, given the audience? Okay. So thank you. So I think pehli baat to ye hai ki gig work hai, it's not, you know, new in that sense. It's new in that abhi app ke madhyam se kaam deti hai companies aur app pe sab kuch hota hai, lekin aisa kaam jo periodic hai, continuous nahi hai, wo to bahut time se chala aa raha hai.
1960s में बहुत केसेस थे बीडी वर्कर्स को लेकर, जो घर में जाके बीडी रोल करते थे और फिर वही कंपनी उनको अधिकार नहीं देते थे, कहते थे कि आपका काम बस सीजनल है, आपका काम कहीं किसी फैक्ट्री में नहीं है लेकिन अपने ही घर में है, तो उसके माध्यम से कंपनी उनको अधिकार नहीं देती थी। और ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ऐसा नहीं कर सकते आप, उनको अधिकार मिलने चाहिए। तो ये जो है कि जो कंपनीज कोशिश करती हैं कि जो श्रम कानून है, लेबर कानून है, उनमें जो अधिकार हैं वर्कर्स के लिए, उनको अवॉइड करने की कोशिश करती हैं, ये बोलकर कि जो हमारा जो काम है वो फैक्ट्री में नहीं होता, वो कंटिन्यूअस नहीं है, स्पेसिफिक वर्किंग आवर्स नहीं है, हम चॉइस दे रहे हैं वर्कर्स को कि वो चूज कर सकते हैं कि कब काम करें कब काम नहीं करें। तो ये काफी पुरानी लड़ाई है और इसका काफी पुराना लीनिएज है। तो इन दैट सेंस इट्स नॉट न्यू। व्हाट इज न्यू इज कि आप सॉरी मैं बीच में इंटरप्ट कर रही हूं, जैसे गौतम सर सॉरी आपने अभी बोला कि कोई टाइम लिमिट नहीं है, लेकिन हमारी कंपनी हमको पूरा पूरा बोलती है कि आप अपना 13 घंटों का कैलेंडर मार्क कीजिए। इन्होंने हमें प्रॉपर कैलेंडर दिया गया है, 13 घंटों का आपको कैलेंडर मार्क करना है, अगर आप काम कर रहे हैं तो आप 13 घंटों का कैलेंडर मार्क कीजिए। हाँ, तो वही एक उदाहरण है कि 13 घंटे मतलब, लेकिन वो शायद ये नहीं कहते कि 9 to 5 या फिर 10 to 6 जैसे जो मोर ट्रेडिशनल जो वर्क है। और फिर वो जो ये आपकी जो कंपनी है वो ये कहेंगी कोर्ट में कि हम तो नहीं बोल रहे कि कब काम करना है, ठीक है 13 घंटे तक काम करना है, लेकिन वो कहेंगी कोर्ट में कि मर्जी आपकी है कि आप ये 13 घंटे या अभी करें या बाद में करें, सुबह करें शाम को करें। तो ये आर्ग्यूमेंट वो यूज करते हैं कोर्ट में कहने के लिए कि आप एक्चुअली आप उनके वर्कर नहीं है, आप उनके पार्टनर हैं। और ये बोल के फिर वो कोशिश करते हैं कि कानून के जो ऑब्लिगेशंस हैं उनको अवॉइड करते हैं। जैसे अभी आपने कहा कि वो कहेंगे कि हम कोई जबरदस्ती नहीं करते हैं, आप किस टाइम आप काम करो, है ना, लेकिन इस टाइम पर प्रेशर है। पहले ये वाली बात थी कि हम आपको सिर्फ आपकी मर्जी के अकॉर्डिंग काम देंगे, जब आपको काम करना होगा आप तब काम करेंगे, बट अभी क्या है, अभी उन्होंने ये कर दिया है कि आपको ये 13 घंटे का कैलेंडर मार्क करना ही करना, उसके बावजूद अगर आपने कोई भी काम एक भी काम मिस कर दिया तो आप पर पेनल्टी लग सकती है, आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है। जो लड़कियों ने अभी थोड़ी थोड़ी आवाज उठानी शुरू की है, इन्हीं सब चीजों के चलते उठानी शुरू की। बिल्कुल, तो यही बात है, जो अगर आप देखेंगे ट्रेडिशनल वर्क जो है तो कानून में कुछ टेस्ट होते हैं कि कब आप वर्कर हैं और कब आप कॉन्ट्रैक्टर हैं या पार्टनर हैं। और एक टेस्ट ये है कि जो एम्प्लॉयर है या कंपनी है क्या वो आपको डिसिप्लिन कर सकते हैं, क्या वो आपको फाइन कर सकते हैं या आपको हटा सकते हैं अगर आपने किसी स्पेसिफिक कानून उनका जो रूल है पालन नहीं किया, ये लेके 13 घंटे से लेकर। तो वो एक एक्चुअली इंडिकेटर है कि आप वर्कर हैं, और अगर उनके पास पावर है आपको डिसिप्लिन करने के लिए, आपकी तनख्वाह काटने के लिए, आपका एप्स हटाने के लिए, तो आपके पास भी फिर अधिकार होना चाहिए जो लेबर लॉ है। तो ये कोशिश करते हैं कि वो आपके ऊपर पावर भी रखें लेकिन फिर ये भी बोलें कि कानून से जो आपको अधिकार देता है वो अब लागू नहीं होगा। तो ये उनके हाँ जी सर, ये पूरा बर्डन रखते हैं हमारे ऊपर, जैसे लेबर करती है ना काम उसी तरीके से हमारे साथ करते हैं ये लोग। हमने 3,000 की दिन की पेनल्टियां दी है इनको, हर बुकिंग पे 100 रुपए भी कटवाए हमने। अगर जो ये 15 बुकिंग भेजते हैं ना दिन की, तो हमने 1500 रुपए उस बुकिंग के कटवाए हैं। और पेनल्टी अलग, अगर जो किसी की कैंसिल करते थे या किसी वजह से कैंसिल होती थी तो भी हमारे ऊपर ही बर्डन आता था उसका। यानी कि हम क्लाइंट सही है, हम गलत है हमेशा ऑलवेज। तो वही है, तो अगर लेबर कानून लागू होता, जो लेबर लॉ है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स एक्ट है, और जो नया सोशल सिक्योरिटी कोड है वो नहीं, अगर जो पुराना लेबर कानून है वो लागू होता, तो किसी तो तनख्वाह काटने से पहले, फाइन करने से पहले एक नोटिस देना पड़ता, एक हियरिंग जैसी होनी पड़ती जिसमें आप भी अपना पक्ष रख सकते थे, और उसके बाद एक फैसला आता कि ठीक है, या तो फाइंडिंग ये है कि रूल का पालन किया है नहीं किया है, फिर आप उसको चैलेंज भी कर सकते हो। लेकिन ये जो इस जो रिलेशनशिप है अर्बन कंपनी और आपके बीच में, वो जो सारे जो प्रोसीजर्स हैं जो किसी भी एम्प्लॉयर को
कब को पालन करना पड़ेगा अगर अगर एक अगर अगर आपको वर्कर्स जैसे ट्रीट करें वो ऑब्लिगेशन फिर वो नहीं पालन करते और कोर्ट में कहते हैं कि आपके हमारे वर्कर्स नहीं है। डेटा राइट्स सवाल पूछा वो भी कनेक्टेड है क्योंकि ये जो जो कंपनीज कहती हैं कि कंपनीज ये कहती हैं और ये इंडिया में केवल नहीं है लेकिन ये पूरे पूरे पूरी दुनिया में है। कंपनीज कहती हैं कि जो ऐप जिससे काम देती हैं जिससे प्राइसेस फिक्स होते हैं वो ऐप पे वो अपना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बताते हैं कि ये हमारा प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है इस ऐप में। तो इसलिए वर्कर्स को अधिकार नहीं है जानने के लिए कि किस बेसिस पे काम मिलता है किस बेसिस पे फीस चार्ज होती है किस बेसिस पे वो कमीशन जाती है कंपनी के पास। तो जो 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 ऐप में जो डेटा है उस पर वर्कर्स का अधिकार नहीं है और इनफैक्ट वर्कर्स से डेटा लिया जाता है ऐप में डालने के लिए और उस डेटा पर भी वर्कर्स का अधिकार नहीं है। तो एंड दैट इज एनेबल्ड बाय द फैक्ट कि जो रिलेशनशिप है बिटवीन द कंपनी एंड द वर्कर्स उसको क्लासिफाई करती है कंपनीज एज अ कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप कि हमने कॉन्ट्रैक्ट किया वर्कर्स के साथ और जो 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 इस कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है बस वही हमारी ऑब्लिगेशंस हैं लेकिन जो कंपनीज हैं वही कॉन्ट्रैक्ट ड्राफ्ट करती हैं और फिर वही बोलती हैं वर्कर्स को कि आप ये साइन कीजिए नहीं तो आपको काम नहीं मिलेगा। और अगर कानून लागू होता लेबर कानून लागू होता तो ये कंपनीज नहीं कर पाती फिर उनको कानून के माध्यम से चलना पड़ता जिसके अनुसार वर्कर्स के पास अधिकार होते हैं बियॉन्ड जस्ट द कॉन्ट्रैक्ट। तो अल्टीमेटली इन सम जो है कि जब तक लेबर कानून श्रम कानून जिसके अनुसार वर्कर्स के पास अधिकार हैं यूनियनाइज करने के लिए स्ट्राइक करने के लिए अगर डिस्प्यूट हो तो वो डिस्प्यूट लेबर कोर्ट के पास जाने के लिए तो ये सब जो अधिकार हैं जब तक वो एक्सटेंड नहीं होंगे गिग वर्कर्स को तब तक कंपनीज बोलती रहेंगी कि भाई हम तो बस कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं हम पार्टनर्स हैं इनके साथ और जो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है इनके अधिकार हैं बस वही इनके अधिकार हैं। तो ये एक सेकंड सर एक चीज और ये लोग हमारे ऊपर ही बोलते हैं क्लाइंटों की अगर जो वो कैंसिलेशन करते हैं या कुछ भी पेनल्टी वगैरह वो होती है वो हमारे नाम से उनसे लेते हैं बट हम उन लोगों को नहीं देते हैं ये लोग ये क्लाइंट की भी है ना हमारे को बोला है क्लाइंटों ने कि ये लोगों ने है ना हमसे भी 300-300 रुपए लेते हैं जो आपके नाम का होता है वो हम उनसे बोलते हैं हमारे को तो नहीं मिलते। जब हम सुबह की लेते हैं मॉर्निंग की तो 100 रुपए चार्ज करते हैं क्लाइंट से नाइट की लेते हैं तो भी 100 रुपए चार्ज करते हैं ये क्लाइंट से हमारे नाम का मगर खाते ये खुद है। हाँ तो दैट वन मोर एग्जांपल कानून के बिना जो एक्सपेक्टेशन है क्या क्या कर सकते हैं बिना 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 कानूनी ऑब्लिगेशंस के। थैंक यू फॉर दैट गौतम एंड आल्सो वेरी वेल एक्सप्लेन्ड इन बोथ हिंदी एंड इंग्लिश आई मस्ट से सो थैंक यू फॉर योर आंसर। मैं जस्ट एक बात कहना चाहूंगी जो गिग वर्कर्स हमारे साथ जुड़े हैं उनके लिए आपके पॉइंट्स बिल्कुल जायज हैं और हम जैसा मैंने कहा हम आपके पास सुनना चाहते हैं बट अगर हम अगर अपने स्पीकर्स को एक बार अपनी बात रखने दें और उसके बाद जो जब सारे स्पीकर्स एक बार बोल लेंगे उसके बाद हम आपस में डिस्कशन बिल्कुल कर सकते हैं। सो मूविंग ऑन टू अ नेक्स्ट स्पीकर इज नंदिनी छमी। शी इज अ डेप्यूटी डायरेक्टर एंड फेलो IT for Change. Her work focuses on political economy of the data paradigm with particular attention to human rights and development justice considerations. She is also part of IT for Change policy research efforts on worker data rights. Thank you for taking out your time to be a part of this discussion today. Thanks Tejasi and thanks Rohin and all colleagues for this opportunity. मेरे बात शुरू करने से पहले मेरा एक request है मैं दक्षिण भारत से हूँ और मैं हिंदी में अपने बात नहीं रख सकती हूँ तो मुझे 10 मिनट का समय दिया गया है तो मैं अपने बात 5 मिनट्स में रखूंगी अगर आप ट्रांसलेट कर सकते हैं Tejasi we can have a conversation. Is this okay? I'm sorry about this. No, absolutely. Yeah. We can absolutely do that. All right. Actually speaking, I'm bringing our thoughts here from IT for Change's work on the social security codes, looking at what's happening in the provisions on the rules and the eSHRM database that is being set up, and generally in terms of tracking the policy research and other developments globally also in terms of addressing gig workers' rights.
And I think that we have heard from Jyoti ji and her colleagues about, you know, the lived experiences of what it means to do gig work. And there are many other colleagues here who would be able to talk about it, you know, far more authentically than what we can bring in from our research. So what I would just like to use my time is to talk about three proposals, which I think are important in moving forward in addressing the situation. And I look forward to placing it on the table and also hearing all your views. So in terms of like proposal number one, I think that even as we fight this battle about employment status and we challenge this myth of the gig worker being an independent service provider, because this legal ambiguity is unresolved in India, and I think Gautam also pointed out to that like in his submission, we would need to have some interim measure, I think, where it doesn't mean that, you know, let worker status get resolved first and let every other form of foundational worker right and protection and, you know, even like all sorts of other, like even if you were to think of it in a gendered way, the right to be safe from sexual harassment at the workplace, or you're looking at health and occupational safety benefits. A study by IFAT, Sheikh Salahuddin Bhai is also here. It actually shows that 95% of workers who are driving Uber and Ola, they do not have any form of health or accident or occupational insurance. We need to have a protection regime that will address and speak to this, right? So in September 2021, the EU has come up with the self-initiated directive, which actually says that even as there is an ambiguity about this employment status, or platform companies are duty bound to give foundational labor guarantees. And there's also this idea of a rebuttable presumption of employment. So unless the company can prove it is not an employer, the worker can claim this. And the burden of proof to rebut the employment relationship is placed on the company, and that logic is overturned. So this is like one thing I think, you know, we would need to be like talking about this idea here. This was the first point. The second point was about the whole idea that today we are fighting the algorithm as the boss, right? Like Uber says, I know nothing about your working conditions. Urban company says that as well. But the idea here is if the algorithm is determining the demand supply matching, it is determining the ratings, the ability to even like access, let's say particular, you know, your next gig and so on. The owner of the algorithm is the company, and what happens to the fairness there, right? So in our research at IT for Change with women workers in the platform economy, we interviewed workers on Amazon Mechanical Turk, Urban company, and also women Uber drivers who are like, you know, a minority of those on Uber, like you all know. And there was this idea that when it comes to understanding the algorithm and how it like manages, what is like extremely troubling for everyone is that the way in which payment is calculated and commission and earnings are divided, this is completely opaque, and there's no way to challenge the company on this. This came in many voices. The second is a point that has already been raised by Jyoti ji earlier about the quality of work, right? Like who determines the quality standards? Why are you deplatforming me? Like, I mean, what is the basis of that? This came across as a shared issue. And the third point which I want to raise here is that for any form of collective bargaining, it's very important to understand what my peers are facing in the workplace. But in the way the scoring and rating and ranking systems work on these platforms, and this came from our urban company interviews, no one knows like, you know, which like workers scored higher or lower and on what parameters. And more problematically, this issue of safety when you travel to a client's house to perform a beauty service, this was raised, right? Is there a way by which workers can also rate the client on who is perceived as a troublemaker and things like that? This 360 degree transparency doesn't work like that. This point was also raised. And I think that considering that China's like new legislation on algorithmic accountability that was enacted in early March 2022 has a particular provision on
on the scrutability of algorithms of labor platforms, and we also know EU is thinking that way in the emerging directive, it should really worry us in India, because we don't seem to have a way to extend even traditional labor protection towards the algorithmic accountability conversation. And we all know where the data protection conversation is, so I'm not even going there in terms of, like, you know, trying to talk about challenging algorithmic, like, you know, opacity from data subject rights or anything like that. So this is a second point. My final point is on one thing I feel is uniquely happening in India, which is that not just for platform workers, in every category of informal work, we see a particular form of digitization happening where workers are being enrolled into the Ishram database, right? But there is no clarity. As someone like told me yesterday, the Ishram seems like a gateway to nowhere. Like, we don't know what is it that those welfare schemes are going to be like. And even in terms of, like, you know, the design of welfare schemes across the categories of platform work, we all have read those studies where we know that, you know, rural farm laborers sometimes in certain states come and drive Uber for part of the year and go back home. You move across categories of informal employment, you also migrate. So in setting up like any form of social security, how is it going to be universalized? How is movement across primary and secondary classification going to be captured? What is the logic of a 90-day ceiling on the platform worker eligibility? These things need much, much attention, much more attention, actually. Finally, my point is, when there is a worker database which is being created through Ishram and every informal worker is going to be on it, what about the rights to audit, correct, and demand accountability about for what purposes the data is used? And we also don't have like any knowledge of a standard operating protocol that is being set up for Ishram and the basic checks and balances of purpose and use limitation, which is extremely important, I think, and concerns we all share. So I'll just stop here so we can translate. Thank you, Nandini. I'll try my best. तो सबसे पहले तो नंदिनी ने तीन प्रस्ताव रखे हैं आपके सामने जो उनके हिसाब से गिग वर्कर्स के लिए बहुत फायदे लाएंगे. सबसे पहले उन्होंने बताया, वही बताया जो थोड़े बहुत गौतम भाटिया ने भी बताया था हमें, कि कानूनों में अभी बहुत सारी कमियां हैं. वर्कर्स के जो स्टेटस हैं वो अभी उन्हें एम्प्लॉयर स्टेटस नहीं दिया गया है, जिस वजह उस वजह से जो श्रमिकों हैं उनको वो सारी सुरक्षाएं नहीं मिल पा रही हैं जो एक एम्प्लॉय को मिले. तो वो स्टेटस, वो एम्प्लॉय का स्टेटस, वो सारे कर्मचारियों को मिलना चाहिए. दूसरा उन्होंने ये बताया, उन्होंने बात की कालन विधि के बारे में, जिसको कहते हैं एल्गोरिदम. उन्होंने बताया कि कालन विधि के मालिक कर्मचारी नहीं है, वो ये कालन विधि के जो मालिक हैं वो अर्बन क्लैप वाले हैं, अर्बन कंपनी वाले हैं, और आप कर्मचारी नहीं हैं, जबकि ये आपकी आपका डेटा है, आपने जनरेट किया है. उन्होंने इस बात पे भी थोड़ा गौर किया कि इस अभी कोई ट्रांसपेरेंसी भी नहीं है, जिसको पारदर्शिता भी कहा जा सकता है. पारदर्शिता की बहुत कमी है. और दूसरा पॉइंट पे, दूसरे वाक्य में उन्होंने ये भी बताया कि आप जिस तरह से काम कर रहे हैं, जिन गुणवत्ता में काम कर रहे हैं, वो एक अच्छे लेवल पे नहीं है. तो उस क्वालिटी को, उस गुणवत्ता को बेहतर करने की बहुत जरूरत है. उन्होंने ये भी पूछा कि जैसे कर्मचारियों को रेटिंग दी जाती है, क्या कर्मचारी अपने ग्राहकों को रेटिंग वापस नहीं दे सकते? क्या वो ये नहीं बता सकते कि ये ग्राहक ने हमारे साथ ऐसा व्यवहार किया या हमारे साथ ऐसा हुआ है, ताकि उनकी आवाज भी कंपनी को सुनाई दे. आखिरी में उन्होंने बताया कि जैसे कुछ आपके जो डेटा है वो एक साथ इकट्ठे किए जाते हैं, वो इसलिए किए जाते हैं, ये कह के किए जाते हैं कि उससे आपको काफी फायदे होंगे. इसका फायदा किसको हो रहा है, क्या हो रहा है, जैसे कि ईश्रम है, ये डेटा किसको जा रहा है, वो किसी को नहीं पता. तर्क क्या है, इन नियमों के पीछे जो तर्क है वो है क्या आखिर में, वो भी नहीं पता. ये तीन चीज उन्होंने बताई थी हमें, ये तीन उनके प्रस्ताव थे.
Yes, I see, Shilpa, आपने अपना हाथ खड़ा किया है, आप कुछ कहना चाहेंगे? आप हमें सुन सकते हैं? आप अभी म्यूट पे हैं, हम आपको नहीं सुन सकते हैं अभी। हेलो जी, अब मैं आपको सुन मैम, वैसे मुझे यही कहना था कि मुझे ये नहीं पता चल रहा कि काम क्यों नहीं दिया जा रहा। बस मैंने दिसंबर में 21st या 22 को ही जॉब की है, उसके बाद से मैं इतनी कॉल कर करके परेशान हो गई हूँ। तो आई थिंक ये मुझे या तो ये बता दे कि मुझे ये जॉब देंगे या नहीं देंगे, ताकि हम अगर ये नहीं कराते हमसे काम तो हम कहीं और ज्वाइन करें, कुछ और काम करें, क्योंकि अब इतना टाइम हो गया, 5-4 महीने हो गए घर बैठे। आप समझ सकते हो कि घर चलाना कितना मुश्किल हो रहा है इसके आज के टाइम में। तो बस मुझे यही क्लियर करना है, ये लोग ये नहीं बता रहे कि काम क्यों नहीं दे रहे, रीजन भी नहीं बता रहे। और मैं नोएडा गई थी तो मैम से बात की थी मैंने, सीएम से, उन्होंने भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि आप मेरा नंबर ले जाओ और मुझसे बात करना व्हाट्सएप पे। मैंने व्हाट्सएप पे बात करने के लिए मैसेज पे मैसेज किया, उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया मुझे। बस यही कहना चाह रही थी जी। बिल्कुल आपकी भावनाओं को समझ रही हूँ, और शायद मैं आपके सवाल का जवाब तो नहीं दे सकती, बट मैं आपको ये बिल्कुल बता सकती हूँ कि आप बहुत वीरता से इन कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं और उनसे लड़ रहे हैं, और हम बस यही आशा करते हैं कि आपकी सारी दुविधाएं जल्द से जल्द दूर हो जाए। We will now move on to our final speaker for today, Mr. Spandan Pratyush. Spandan is working in the IT industry as a principal software engineer, and as he is the convener for All India IT and ITES Employees Union in Delhi NCR. He is also a coordinator for All India Gig Workers Union. Good evening, Spandan, and thank you for joining us today. Yeah, thanks everyone. मैं अपनी बात हिंदी में ही रखना चाहूँगा, because हमारे साथ gig workers भी जुड़े हैं, तो सबको ये बात समझ में आए इसके लिए। सबसे पहले मैं एक पर्सनल वाक्य से शुरू करता हूँ। मैं क्योंकि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, तो अर्बन कंपनी जिसकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो कि अर्बन क्लैप हुआ करती थी कुछ साल पहले, उसमें मैंने इंटरव्यू दिया था एक बार, आई थिंक 4 या 5 साल पहले की बात है। एंड उस वक्त गिग इकोनॉमी फिर भी काफ़ी नई कंसेप्ट की तरह लाई जा रही थी इस मार्केट में, और उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोपेगेंडा आर्टिकल्स लिखे गए थे कि कैसे ये फ्यूचर है, कैसे ये बहुत अच्छा है, कैसे ये फ्रीडम देता है वर्कर्स को। और उस तरह के एक आर्टिकल मेरे पास अर्बन क्लैप ने भेजा था, और अर्बन कंपनी या अर्बन क्लैप जो भी आप बोलना चाहें, तो उस समय उन लोगों ने उसमें क्लेम किया हुआ था और लिखा हुआ था कि ये जो सैलून ओनर्स हैं जो अभी 12,000 रुपये कमा रहे हैं, करीब 12,000-15,000 रुपये कमा रहे हैं, ये हमारे साथ जुड़ के इनकी अपॉर्चुनिटी है, ये 70,000 रुपये तक कमा सकते हैं महीने में। और ये अभी की बात है जब रिसेंटली ये स्ट्राइक चल रहा था और अर्बन कंपनी से सवाल किए जा रहे थे, ये सारे ब्यूटी सेक्टर में जितनी भी औरतें इन्वॉल्व हैं उनके द्वारा, तब अर्बन कंपनी ने इसके जवाब में अपने ट्विटर पे डेटा रिलीज किया था कि हमारे जो टॉप वर्कर्स है, टॉप सैलून वर्कर्स है वो, या ब्यूटी सेगमेंट वर्कर्स हैं वो, करीब 36,000 रुपये कमा रहे हैं। तो ये फिगर ही उनका 3-4 साल के अंदर जो उन्होंने सपने दिखाए थे 70,000 रुपये के, वो ऑलरेडी उनके टॉप अर्नर्स के लिए भी 36,000 पर ही आ चुका है, और उसी चीज़ को वो प्रोपगेट कर रहे हैं। तो इसके पीछे के थोड़े से इतिहास में जाना चाहता हूँ, ज्यादा समय नहीं लेते भाई, 1-2 मिनट के लिए बस। वो है कि अगर हम इंडस्ट्रीज की शुरुआत देखें तो उस टाइम पे भी इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स हुए थे कि पहले एक टाइम बेस्ड रेट से एक पीस बेस्ड रेट में कन्वर्ट किया गया था, कि मतलब अगर मेरे को वेतन मिलता है 8 घंटे या 9 घंटे काम करने का, उसके बदले 8 घंटे या 9 घंटे के बदले नहीं, मैं कितने यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा हूँ उस यूनिट्स के हिसाब से मेरे को पैसे मिलेंगे। तो ये पीस वाइज रेट है जो कि गिग इकोनॉमी के स्टार्टिंग में लेकर आया गया था, कि मतलब जैसे डिलीवरी बॉयज ने तो कितने डिलीवरी कर रहे हैं उसके हिसाब से इनको कॉम्पनसेशन है, हम वो कितने घंटे काम करे वो 1 घंटे में डिलीवर कर दे या 8 घंटे में डिलीवर करे उनके ऊपर है, इस तरीके से बताया गया, और फ्रीडम की तरह बताया गया इसको। और अगर आप देखें जैसे कि अभी हमें प्रीति जी ने बताया कि 13 घंटे की अभी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई, 13 घंटे आप नहीं पूरे कर रहे हो तो फिर आपके ऊपर एक नेगेटिव कॉम्पनसेशन लगेगा, इसी तरह का स्विगी में भी लगा हुआ है, और ये पहले भी लगा हुआ है 2020 में भी, जब हमारे
उनकी जो स्ट्राइक चल रही थी उनके साथ हम इन्वॉल्व थे, तो हमने देखा था कि उनके ऊपर पॉजिटिव वे में लगा हुआ है, एक फुल डे का डेफिनेशन होता है और एक हाफ डे का डेफिनेशन होता है उनके केस में। तो अगर आप फुल डे कंप्लीट करते हो तो आपको एक एक्स्ट्रा कॉम्पनसेशन मिलता है और सिमिलरली हाफ डे का भी एक एक्स्ट्रा कॉम्पनसेशन मिलता है। तो यहाँ पर है कि आप पे फाइन लग जा रहा है, वहां पर है कि आप वो पूरा कर रहे हो तभी आपको वो कॉम्पनसेशन मिल रहा है। तो मतलब इसेंशियली बात सेम ही है, इसेंशियली आप एक टाइम वाइज भी मेंटेन करना चाह रहे हो और आप पीस वाइज भी मेंटेन करना चाह रहे हो, आप ये दोनों चीजें चाह रहे हो। तो पहले आपने वो फ्रीडम बोला और वो फ्रीडम पूरी तरह से छिन गई एक तरीके से। आप मतलब जो फ्रीडम आपको प्रोपगेट किया गया कि आप बहुत पैसे कमाओगे और अपनी मर्जी से काम करोगे, वो सारी फ्रीडम पूरी तरह छिन गई। और क्योंकि अगर हम लोग इसमें देखें, हम लोग वो लेबर और कैपिटल के बीच में जो कि एक कॉन्ट्रडिक्शन है जिसको हम समझ रहे थे, तो उसकी वजह से हमने ये समझ में आ रहा था कि ऐसा हो रहा है और ऐसा होने वाला है, लेकिन जिस तरीके से ये प्रोपेगेंडा फैलाया गया था उसमें लोगों को ये बहुत अच्छा ऑप्शन दिख रहा था। मतलब ऐसी स्टोरीज है और अभी भी ऐसे कुछ लोग हैं जिन्होंने कॉलेज एजुकेशन पूरा किया, मास्टर्स डिग्री ले रखी है, फिर भी वो या तो डिलीवरी बॉय की तरह काम कर रहे थे या ऊबर में काम कर रहे थे, बिकॉज उस समय उनको ऐसा लग रहा था कि कॉम्पनसेशन अच्छा मिल रहा है, जो कि शुरू में मिल भी रहा था। और यहाँ पे हमारे पास फ्रीडम है, क्योंकि वो एक तरीके की बात है कि जब आप लेबर और कैपिटल या ओनर के साइड की अगर आप बात करें तो ये जो डिफरेंस है इसको हर वर्किंग इंसान समझता है, पहचानता है, लेकिन इसके जवाब में ये प्रोपगेट किया जाता है कि अगर आपको फ्रीडम मिल जाए, आप एंटरप्रेन्योर हो जाए, जो कि एक गिग वर्कर्स बताया गया, आप माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स हो जाएंगे, तो फिर आपकी जिंदगी आसान होगी, आप अपने हिसाब से काम कर सकते हैं और अपने हिसाब से फैसले ले सकते हैं, कितना आपको काम करने की उस समय जरूरत है आप उसके ऊपर डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये सब प्रोपगेट किया गया था, लेकिन जब प्रोपगेट किया गया तो हर कोई तो ओनर हो नहीं सकता है, तो वर्कर्स ही, और वो चीज है जो कि मतलब जिसकी रियलाइजेशन अभी आ रही है कि उनके पास ये जो फ्रीडम थी, ये फ्रीडम सिर्फ कंपनी की थी, ये फ्रीडम इनके ये जो इनको पार्टनर्स बोला था जो कि एसेंशियल गिग वर्कर्स हैं, उनके पास बिल्कुल ही फ्रीडम नहीं है। और वो फ्रीडम क्या है, वो फ्रीडम है कि यहाँ पे कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, मैं तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर काम करता हूँ, अगर कल को मेरी कंपनी को मेरी सैलरी कम करनी हो या मेरे वर्किंग आवर्स बढ़ाने हो या मेरे वर्क डेज बढ़ाने हो एक हफ्ते में, ये ऐसा कुछ भी चेंज करना हो जो ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट का वायलेशन होगा, तो उनको एक नया कॉन्ट्रैक्ट देना पड़ेगा। उसका एग्जांपल है कि मतलब अभी कोविड में जब एयरलाइन कंपनीज के बिजनेस खराब हुई थी एंड उनको पायलट्स की सैलरी कम करनी थी, तो उन सबके साथ एक नया कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने साइन किया था। लेकिन यहाँ जब आप गिग वर्कर्स या पार्टनर्स की बात करते हैं, तब इस तरह का उन्हें ऐसा कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, वो या तो अपना रेगुलेशन चेंज कर सकते हैं बता के, रेगुलेशन नहीं भी चेंज करे तो एल्गोरिथमिकली चीजें चेंज कर सकते हैं। और उसमें भी मतलब यहाँ पे बहुत सारे केसेस डिस्कस हुए हैं, जैसे कि मतलब एक इंडिविजुअल डेटा मेरे को क्यों नहीं दिया जा रहा है, या फिर अगर कस्टमर मेरे को रेट किया कर सकता है तो मैं कस्टमर को रेट क्यों नहीं कर सकता, इन सब के आपको काउंटर एग्जांपल से मिल जाएंगे। तो जैसे ऊबर में अगर आप देखें तो ऊबर में ड्राइवर के पास कस्टमर को रेट करने का ऑप्शन होता है ऊबर, और साथ में ऊबर में हर एक इंडिविजुअल रेटिंग भी उनको शो की जाती है, बट स्विगी में ऐसा नहीं हो रहा था क्योंकि कोई एक यूनिफॉर्म रेगुलेशन नहीं है, कोई स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है यहाँ पर। तो वो है कि उनकी मर्जी पर है, कंपनी जब चाहे वो जो डेटा दिखाएगी, जब चाहे वो जो डेटा आपसे कंसील कर लेगी। ऊबर शुरू में आपको एक रेट, एज अ कस्टमर आपको एक रेट दिखाया करता था कि आपके इतने किलोमीटर का इतना चार्ज लगेगा, पर किलोमीटर चार्ज एंड पर मिनट चार्ज, और ये दोनों मिला के आपका फाइनल बनता था। अब आपको वो चार्जेस नहीं दिखाए जाते, अब आपको ऊबर पे एक रेट दिखाया जाता है जो आपको यहाँ से यहाँ जाने का इस वक्त का रेट है, आपको उसके अंदर का ब्रेकअप क्या है आपको बिल्कुल नहीं पता है कि उसमें किस चीज के वो कितने पैसे चार्ज कर रहे हैं। तो ये फ्रीडम है कंपनीज की कि वो जब मर्जी हो उनकी, जब जैसा बिजनेस हो या जब जैसी उनकी ग्रोथ रिक्वायरमेंट हो, उसके हिसाब से वो कॉम्पनसेशन को कम ज्यादा कर सकते हैं गिग वर्कर्स का, और कोई नियम कानून नहीं है जो उनकी आवाज सुन सके। और इसके एग्जाम्पल में हम लोग जैसे स्विगी के साथ जब हम लेबर कमिश्नर के पास उनकी मांगे लेकर गए थे, जब वो 15 दिन से स्ट्राइक पे बैठे हुए थे, अपना उनका बेस फेयर 35 रुपए जो था, जो कि मतलब एक बेस फेयर जो 5 या 6 किलोमीटर तक का आपको मिनिमम मिलता है, उसके बियॉन्ड जो भी कॉम्पनसेशन हो, वो 35 रुपए से सीधा घटा के 15 रुपए कर दिया गया था पैंडेमिक में। तो
तो उसकी वजह से एंड फ्यूल कॉस्ट जो बढ़ रहे थे उसकी वजह से उनके बहुत ज्यादा तकलीफें बढ़ गई थी। 15 दिन लगातार वो स्ट्राइक पे बैठे थे। उसके बाद जब हम लेबर कमिश्नर के ऑफिस में गए थे तो लेबर कमिश्नर ने हमें पहले सीधा सीधा बोल दिया कि यहाँ पे तो कोई लॉ ही नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं। और पहले तो उन्होंने ये बोला, दूसरी बात उन्होंने हमें उन्होंने पैरवी भी की। उन्होंने बोला कि IIT और IIM के लोग हैं जिन्होंने बहुत दिमाग लगा के इस तरह की चीजें बनाई है, तो उन्हें उनके पास हक होना चाहिए कि वो थोड़ा तो ऐसे अपनी मनमर्जी करेंगे। तो वो बेसिकली उन्होंने पैरवी की, उन्होंने इसके आगे कुछ करने की कोशिश भी नहीं की। तो जब आप इस चीज से आप गुजर रहे हो तो एल्गोरिथमिकली जो चीजें चेंज हो रही है या फिर आपको पता कि जो चीजें चेंज हो रही है उसका आप कुछ नहीं कर सकते। यहाँ पर जैसे कि ये अर्बन कंपनी में अभी जो हमारी कुछ साथियों ने हमें बताया अपने प्रॉब्लम्स के बारे में, ये सारे प्रॉब्लम्स प्लस और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स, कम से कम 3-4 घंटे तक हमने जो पहली बार गए थे उनसे बात करने के लिए, तो ये सारी चीजें उन्होंने बताई थी हमें। और इसके बेसिस पे हम लोगों ने 12-13 पॉइंट का एक डिमांड चार्टर प्रिपेयर किया था। वो पॉइंट में उन लोगों ने बहुत सारे चीजों का जवाब दिया उस, क्योंकि वो एक यूनियन के तरफ से एक बहुत बड़ा मूवमेंट बना हुआ था और एक यूनियन की तरफ से डिमांड चार्टर उनके पास गया था, तो उन्होंने बहुत सारी चीजों का जवाब दिया और बोला कि ये आपके लिए सही कर दिया जाएगा, ये आपके लिए सही कर दिया जाएगा। लेकिन इन सब के चीजों में जो पीछे एल्गोरिथमिकली वो चेंज कर देंगे कॉम्पनसेशन को, आप उसका पता भी नहीं लगा सकते। जैसे कि उबर वालों, उबर में जैसे हम लास्ट ईयर ड्राइवर से हमने जब बात की थी, तो कोविड में उनके लिए ड्राइवर्स के लिए एक बायो बबल बनाया गया है जो बेसिकली एक सेपरेशन होता है ड्राइवर्स का बाकी पैसेंजर से, जो कि कोविड के लिए था। तो ये इसके लिए उबर ने एक थर्ड पार्टी से डील की थी उन, एंड उनको उबर ने पैसे दिए थे एंड ड्राइवर्स को बोला था कि आपको जाके बस वहां पर इंस्टॉल करना है। तो ये तो हो गया। अब कहने को उबर ने यह खर्चा उठाया ड्राइवर्स के लिए कोविड के लिए, जो कि उनको उठाना चाहिए था। लेकिन इसके बाद कस्टमर साइड भी थोड़े एक्स्ट्रा चार्जेस और ड्राइवर साइड भी थोड़े एक्स्ट्रा चार्जेस ड्राइवर्स को रियलाइज हुआ था उनके फेयर ब्रेकअप में लगे हैं, जो कि उबर ने इंस्टॉल करने पे जो खर्चा किया है वो उसको निकलवाने की कोशिश कर रहे हैं ड्राइवर और कस्टमर से एक्स्ट्रा लेकर। तो ये हमें पता भी नहीं चल रहा है। तो इसलिए जब हम, और इसके अलावा जब हम एल्गोरिथम की बात करते हैं इन टर्म्स ऑफ, जैसा कि हमें बताया गया है कि कंपनीज बोलती है हमारा एप्लीकेशन है, हमारा कॉपीराइट है, हम रिवील नहीं कर सकते हैं इसमें डेटा, तो एक एक चीज होती है GDPR रेगुलेशंस जो कि डिजिटल स्पेस में होती है। वो ये होती है कि कोई भी कंपनी जो कि डिजिटल मार्केटिंग में है वो हमारा डेटा, यूजर डेटा इकट्ठा करती है फॉर बेटर टारगेटेड एड्स, ये एक स्टैंडर्ड थिंग है। लेकिन उसमें एक रेगुलेशन होता है कि वो यूजर स्पेसिफिक या यूजर को आइडेंटिफाई करने वाला डेटा नहीं ले सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर Amazon पे मैं जो भी चीजें खरीद रहा हूँ उससे Amazon मेरी एक प्रोफाइलिंग कर रहा है कि मेरे को किस किन किन चीजों का इंटरेस्ट है, तो वो प्रोफाइलिंग में वो मेरे रिलेटेड सारी डेमोग्राफिक डेटा सेव कर सकता है कि मैं दिल्ली में हूँ, मैं जितने साल का हूँ, मेरी जितनी सैलरी होगी या जो भी उन्होंने एस्टिमेट लगाया होगा बेस्ड ऑन मेरे कितने खर्चे होंगे, मैं कहाँ रहता हूँ, कहाँ कहाँ पे ऑर्डर करता हूँ, ये सारी चीजें Amazon स्टोर कर सकता है टू मेक अ प्रोफाइल कि इस तरह के लोगों को इस तरह की चीजें पसंद है। लेकिन वो डायरेक्टली मेरा नाम, मेरा फोन नंबर, मेरा ईमेल आईडी इनके साथ वो नहीं सेव कर सकता है। एंड इसके लिए रेगुलेशन होते हैं GDPR रेगुलेशन, जिसके थ्रू एक लीगल ऑडिट किया जा सकता है कंपनीज के एल्गोरिदम पर, और उस एल्गोरिदम से पता किया जा सकता है कि वो कंपनी एग्जैक्टली यूजर को आइडेंटिफाई करने वाला डेटा स्टोर कर रही है या सिर्फ यूजर की प्रोफाइलिंग करने वाला डेटा स्टोर कर रही है। अगर वो आइडेंटिफाई करने वाला डेटा स्टोर कर रही है तो वो गलत है और कंपनी को बोला जाएगा कि आप ये नहीं कर सकते, उनको चेंज करना पड़ेगा वो। तो जब इस चीज में हमारे पास रेगुलेशंस है तो वर्कर्स जो खुद डेटा क्रिएट कर रहे हैं हमारे केस में, और वो अपना डेटा तो छोड़िए, अपना डेटा बहुत सारे केस में अपना डेटा भी पूरा नहीं उनको मिल रहा है, साथ में कलेक्टिवली वर्कर्स को कलेक्टिवली अपना डेटा को, मतलब डेटा के एक्सेस का हक होना चाहिए कि कलेक्टिवली हमने कितना वैल्यू प्रोड्यूस किया आपके लिए, उसके बेसिस पे हमारा कॉम्पनसेशन कितना चेंज होना चाहिए, और ये इतना क्रिएट करने के लिए हम सबको कितने घंटे काम करना पड़ा है ऑन एन एवरेज। तो अब यही होता है, जैसे कि जब भी इस तरह का कोई मूवमेंट होता है उनके अगेंस्ट तब हमेशा वो हाईएस्ट डेटा वो आपको निकाल के दे देते हैं, हाईएस्ट डेटा जैसे 36,000 रुपए कमा रहे थे, तो आप उसमें मीन डेटा क्या है, मीडियन डेटा क्या है, मतलब ऑन एन एवरेज लोग कितना कमा रहे हैं ये क्यों नहीं आप दे रहे।
आप ये प्रोवाइड इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि इस डेट में फिर आपको पता लोग पता चल जाए कि मतलब लोग बहुत ज्यादा काम करके बहुत कम पैसे कमा पा रहे हैं, जो आपने और शुरू में जो सपने दिखाए थे लोगों को वैसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर जब हमारी बात चल रही है कि एल्गोरिथम के ऊपर लीगल ऑडिट आना चाहिए, तो मतलब बहुत छोटे छोटे चीजों में भी हेरा फेरी हो रही है। जैसे कि स्विगी वालों ने बताया था कि उनको पूरे हफ्ते के बाद टिप का जो अमाउंट रिइंबर्स हो रहा है वो 1 रुपए 2 रुपए 5 रुपए इस तरह के स्क्रीनशॉट दिखाए थे, इस तरह के टिप मिल रहे हैं, जबकि कस्टमर्स का क्लेम कस्टमर्स कोई भी 10 रुपए से कम तो टिप दे ही नहीं रहे। तो पूरे हफ्ते के अंदर उसका टिप 1 रुपए या 2 रुपए या 5 रुपए कैसे हो सकते हैं। साथ में उनकी रेटिंग, ये तो एक यूनिवर्सल कंप्लेन था कि उनकी वीकली रेटिंग जितनी होती है उसके ऊपर एक कॉम्पनसेशन डिपेंड करता है। तो सबकी 5-स्टार रेटिंग चल रही होती थी और मतलब संडे को जिस दिन कॉम्पनसेशन का दिन होता था ज्यादातर लोग ही कम होके 4.1 4.2 4.4 4.5 जितनी भी घट गई है वो सारी हो जाती थी। क्योंकि उसमें अगर आप देखें तो कंपनी का एक मतलब जो मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूँ, इसमें कंपनी का एक सिंपल सा एक डिस्ट्रीब्यूशन बना हुआ होगा कि हमने इतने सारे लोगों को हमें पूरा कॉम्पनसेशन देना है। बहुत ही कम परसेंटेज रखा गया होगा उसको कि हम 5% लोगों को फुल कॉम्पनसेशन देंगे, बाकी सारे लोगों को कुछ लोगों को थोड़ा बहुत कॉम्पनसेशन देंगे, कुछ लोगों को नहीं देंगे, इस तरह का एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन टाइप का कुछ बनाया हुआ होगा उनका। तो इस तरह का अगर वो डिस्ट्रीब्यूशन डिटरमाइन कर देंगे तो बाद में फिर वो कुछ लोगों की रेटिंग अपने आप चेंज कर देंगे और जैसे ही वो सवाल पूछेंगे तो वो बोल देंगे आपको इस कस्टमर ने कम रेटिंग दी थी। अगर आप इंडिविजुअल कस्टमर की रेटिंग ही नहीं दिखा रहे हो तो इस चीज को वेरीफाई कैसे कर सकते हो, कोई यहाँ पे वेरिफिकेशन को कोई हक भी नहीं है। तो जब आप ये सब चीजें नहीं है लोगों के पास और कोई कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है, और जैसा कि अभी इन्होंने बताया कि काम नहीं दे रहे हैं, ये एक तरह का शैडो बैन लगाया हुआ है। तो मतलब अब उनको ये पता चल गया कि अगर वो सीधा आईटी ब्लॉक करते हैं तो इसमें एक लीगल रिपरकशन हो सकता है, जो कि एक्चुअली हमारे यूनियन के साथ एक लीगल टीम इन्वॉल्व है जो इस मैटर को स्टडी कर रही है। एंड उन्होंने एक्चुअली इसमें स्टडी किया है कि अगर वो बिना कोई कॉन्ट्रैक्ट दिए इस तरीके से जब भी वो काम दे रहे थे और आईटी ब्लॉक कर रहे हैं तो इसमें एक इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट रेज किया जा सकता है। तो ये शायद उनको रियलाइजेशन हो गई है तो अब वो शैडो ब्लॉक कर रहे हैं। तो उन्होंने इनकी आईडी ब्लॉक नहीं की है लेकिन अब वो काम ही नहीं दे रहे हैं इनको, बिकॉज उनको अब बेसिकली उनको ब्लॉक करना था बट वो कर नहीं पा रहे हैं, वो करना नहीं चाह रहे बिकॉज ऑफ लीगल रिपरकशंस जो हो सकते हैं, तो इसलिए अब वो इस तरीके से ब्लॉक कर रहे हैं। तो ये सारे चीज, ये सारी फ्रीडम जो मिली हुई है वो उनको मिली हुई है, और इधर ना कॉन्ट्रैक्ट है ना एम्प्लॉयमेंट राइट्स है ना डेटा के भी राइट्स है कि हम उसके बेसिस पे कोई नेगोशिएशन भी कर पाए, और ना एल्गोरिथम को स्टडी करने की राइट्स है हमारे पास कि उसके बेसिस पे किस तरीके से इनको बेवकूफ बनाया जा रहा है या लूटा जा रहा है, इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो अगर हम इसमें इनके स्ट्रगल के साइड से भी बात कर रहे हैं तो इनका तो स्ट्रगल शुरुआत होगी इस बात से कि वो उनको पहले एम्प्लॉयमेंट के राइट्स मिले, कुछ बेनिफिट्स मिले एंड एक स्टैंडर्डाइजेशन मिले, एक लीगल प्रोटेक्शन मिले जो लेबर लॉस के प्रोटेक्शन में आ सके, और उसके बाद उसके आगे जो चीजें जो सही गलत हो रही है जो भी चेंज हो रहा है वो उसके आगे का स्ट्रगल बनता है। लेकिन जब तक वो एम्प्लॉयमेंट के बेनिफिट ही नहीं होती है तब तक हम आवाज उठा करके भी किसके पास जाए, वो कंपनी हमारी बात, कंपनी ये 15 दिन के स्ट्राइक के बाद भी लोगों की बात नहीं सुन रही थी, लेबर कमिश्नर उनकी बात नहीं सुन रहा है, तो फिर किस तरीके से वो अपनी यहाँ मतलब अगर आप एक वर्कर्स की तरफ से देखें तो स्ट्राइक करना उनका एक लास्ट स्टेप होता है, बट यहाँ अगर आप गिग वर्कर्स की बात करें तो स्ट्राइक करना उनका फर्स्ट और इनफैक्ट ओनली ऑप्शन रह जाता है। तो दैट इज बिकॉज की कोई भी रेगुलेशंस नहीं है हमारे पास। थैंक यू फॉर इनसाइट्स एंड स्पेशली फॉर ब्रिंगिंग इन योर पर्सनल एक्सपीरियंसेस। आपने अपना हाथ खड़ा किया, आप अपनी बात रख सकते हैं, उसके बाद हम फिर बाकी सवाल भी पूछ सकते हैं। यस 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 मैम, मेरे को बस एक बात और कहनी थी कि अर्बन कंपनी हमें जब ज्वाइन किया था तो ये तो बोल मतलब सारी चीजों के साथ साथ में प्रोडक्ट भी उनसे लेना था, ठीक है, प्रोडक्ट लेने के साथ में हम उनसे ही प्रोडक्ट खरीदते हैं, लेकिन कंपनी ने ये भी ये नहीं बोला कि अगर हम काम नहीं देंगे तो, ये भी बोलना चाहिए था ना कि अगर हम वो हमें काम दे रहे हैं और प्रोडक्ट भी दे रहे हैं, हम उनसे सेल में ले रहे हैं, तो जब वो हमें काम नहीं देंगे तो वो प्रोडक्ट जो हमें बचेगा वो वापस भी तो लेना चाहिए ना उनसे, हमें पैसे देने चाहिए जो बचे हुए प्रोडक्ट है हमारे पास, जब काम नहीं देना उन्हें तो। अब मेरे पास समथिंग 6,000 से 7,000 का प्रोडक्ट पड़ा है, जब ये लोग मुझे 6 महीने से काम नहीं दे रहे हैं तो मेरे प्रोडक्ट पड़ा होने का क्या फायदा बताइए, वो 5-6 हजार रुपए मेरे कम से कम मेरे घर में खर्च में तो काम आएंगे,
इन लोगों ने वो मना कर दिया कि आप प्रोडक्ट वापस भी नहीं ले पाएंगे। मेरी बकायदा उनपे बात हुई है फोन पे। So, we have some questions coming in from the live audience who's joined in from the live stream on Twitter and YouTube. The first question is for you, Gautam. The question is that the under the code of social security, gig workers' rights can be secured by registering on the eShram portal. Once they've done that, is there any forum that they can approach besides filing complaint in the company itself? Oh, the social security code grants very limited rights. It just talks about basic social security and then leaves the rest to regulations. That is not a substitute for the entire panoply of labor rights that comes under, say, for example, the Industrial Disputes Act, which you know includes a whole bunch of rights, including disciplinary proceedings, retrenchment, you know, and then there are a whole bunch of other acts, payment of bonuses act, things like that. So I think the issue is that the rights granted by the Social Security Code are very limited in nature, and don't actually empower gig workers to, you know, even be able to negotiate their terms of employment with employers on any kind of basis of any kind of parity. Thank you, Gautam. If any of those speakers want to add to that, otherwise, hum wapas gig workers se sunna chahenge, kyunki bahut zaruri hai ki hum unki baat sunen. और हम फिर आपस में ये डिस्कशन कर सकते हैं। I just want to add on the point of this eShram registration. So basically the database is being prepared, but in that it does not actually specify what all things you're getting. For example, the Rashan Yojana was specified that in case of lockdown you'll get Rashan. But I mean, twice it has been announced about ending the Rashan Yojana itself. So basically, you have not been promised anything. In terms of recognition, it is only a good thing that people from the unorganized sectors are being recognized. But as far as the what benefits would be provided, there's still a lot of opacity on that. And how to handle this multiple forms of work, which you mentioned, like people moving across sectors in informal work. So how can that be handled? So that is yet a question which has to be explored there. Right. Very important, Sandan. Yes, Nandini. Yeah, I just wanted to add one thing here, that one of the issues that we have found when we were analyzing this at IT for Change is that even if you look at the delegated legislation, the code on social security rules, there is a provision that the governments at the central and the state level can make social security schemes for platform workers, including specifying aggregator contribution. But beyond that, it's left really loose, right? And one of the cart before the horse things that we have observed is that we are registering workers on a database without like the clear plan for what the design of these schemes look like. And the absence of specifying aggregator contribution, we think of that as a very, you know, major problem, because if on the one hand, like talking about their employer liability and everything is so important, even in terms of like providing the social security floor, what happens if, like, let's say companies are not going to comply with what penalties, what happens, there needs to be tighter regimentation of that. Thank you, Nandini. Thank you for that. Main ek bar aakhri bar gig workers se जो हमारे साथ जुड़े हैं आज उनसे पूछना चाहूंगी, कोई आपके पास आखिरी कोई ऐसे कुछ बोलना चाहेंगे आप, जो इतनी सारी बातें आज हुई है, जो इतनी सारी डिस्कशंस हुई है, उसमें आप कुछ कहना चाहेंगे? मैम, मैं इस पे ये बोलना चाहूंगी कि इस पे कुछ भी बने मगर कानून बनना चाहिए, क्योंकि ये जो कंपनी उठी है ना,
ये सिर्फ लेडीजों के उस पे उठी है, यानी ब्यूटी उससे उठी है। जो ये आज इंटरनेशनल कंपनी बनी है ना, सिर्फ लेडीजों की मेहनत से उठी है, और ये उन्हीं लेडीजों को परेशान करने में लगे हुए हैं। उनको बिना बताए आईडी ब्लॉक करना, कोई रीजन नहीं देना, रीजन पूछे तो कुछ भी नहीं बताना, सॉफ्ट ब्लॉक कर देना, ये सब चीजें इन्होंने यानी अपना धंधा बना लिया एक तरीके से। और ये एक कंपनी नहीं, ऐसी धीरे धीरे कितनी कंपनियां आती जा रही हैं। जी बिल्कुल, बहुत बहुत सही बात कहा है आपने। एक्चुअली इस पे हम सबको गौर दोहराना चाहिए। अब क्योंकि वक्त भी हो गया है तो वी विल नाउ एक चीज और इनका हक कैसे बनता है हमारे ऊपर लीगल नोटिस भेजने का? जब ये हमारे को एम्प्लॉय नहीं मानते तो इनका कैसे हक बना हमारे ऊपर लीगल नोटिस भेजने का? क्या मतलब था जब आप वर्कर नहीं मानते, लीगल नोटिस भेजने का भी तो उनका कोई हक नहीं बनता था। स्पंदन, आई थिंक यू वांट टू रिस्पोंड। एक्चुअली मैं इसी चीज पे दो और चीजें भी याद जो मेरे को अर्बन कंपनी से एक्सपीरियंस से बताया गया था। एक ये जो एम्प्लॉयज वाली बात जो अभी ज्योति जी ने बताई, तो उसमें एक स्विगी में भी ऐसा हुआ था कि स्विगी में जब ये उनका डिमांड चल रहा था ये बेस फेयर को वापस से बढ़ाने की, स्पेशली लास्ट ईयर जब पेट्रोल डीजल की कीमतें भी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, तो दोबारा उनका शुरू हुआ था, तो उस वक्त स्विगी के वहाँ रिप्रेजेंटेटिव जो आए थे उन्होंने बोला था, एंड आई कोट देम, उन्होंने ये बोला था कि हम रेलवेज के बाद सबसे बड़े जॉब प्रोवाइडर हैं इंडिया में, तो तुम चाहे मिलिट्री भी लेकर आ जाओ हम तुम्हारे रेट नहीं बढ़ाएंगे, ये उन्होंने बोला था। तो अगर वो ये बता रहे हैं कि वो जॉब प्रोवाइडर है और उनके ही वकील, जैसे कि गौतम जी ने भी बताया, हर साल जाके आर्ग्यू करते हैं कोर्ट्स में कि ये हमारे एम्प्लॉयज नहीं है तो पार्टनर्स है, तो वो जब उनको वहां पर आर्ग्यूमेंट देना होता है तब वो जॉब प्रोवाइडर हो जाते हैं। और जब ये इस तरह की सिचुएशन आती है, जब उनके लीगल आर्गुमेंट की बात आती है, तब वो वहां पर वो एम्प्लॉयज नहीं रहते इनके। और यही अर्बन कंपनी में भी जैसे गवर्नमेंट की स्कीम्स का किस तरीके से फायदा उठाया जाता है इन लोगों के नाम पर, वो उसका एक और उदाहरण हमारे सामने आया था, वो था स्किल इंडिया प्रोग्राम। तो स्किल इंडिया प्रोग्राम से अगर आप स्किल प्रोवाइड कर रहे हैं किसी को एंड उसके एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं, तो आपको गवर्नमेंट से पर एम्प्लॉय उसमें 3,000 रुपए मिलते हैं, तो वो बेनिफिट अर्बन कंपनी गवर्नमेंट के स्किल इंडिया प्रोग्राम से लेती है इन सब लोगों के लिए, जबकि इनको वो स्किल प्रोवाइड नहीं करती है। ये ऑलरेडी ब्यूटिशियंस थे, जो इनके साथ इलेक्ट्रिशियन है वो ऑलरेडी इलेक्ट्रिशियन थे, उनको वो ये काम करना सिखाया नहीं अर्बन कंपनी ने। अर्बन कंपनी ने इनको बेसिकली वो एक हफ्ते का उनका ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है, जिसमें वो अपने रेगुलेशंस बताते हैं, वो ऐप पे कैसे यूज हो रहा है ये सब चीजें बताते हैं, एंड उसके वो 3,000 रुपए वो गवर्नमेंट की स्कीम से ले लेते हैं कि स्किल डेवलपमेंट किया है इस नाम पर। तो गवर्नमेंट की स्कीम्स भी कैसे इन सब चीजों को फेवर कर रही है और इनको बढ़ावा दे रही है और इनका काम आसान कर रही है, वो सब हमारे सामने चल रहा है। राइट, एब्सोल्युटली। सो आई थिंक बिकॉज ऑफ पॉसिटी ऑफ टाइम आई थिंक वी विल हैव टू अनफॉर्चुनेटली एंड स्टॉप दिस डिस्कशन। आई थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू थैंक द स्पीकर्स, स्पेशली मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी गिग वर्कर्स का, आप हमारे साथ आए, आपने अपनी बात आगे रखी, बहुत कुछ सोचना है, बहुत कुछ सीखा है आज हमने। और मैं बस यही आशा करती हूँ, जैसे मैंने कहा, कि आपकी सारी दुविधाएं जल्द से जल्द दूर हो जाए। आई वुड ऑल्सो लाइक टू थैंक द स्पीकर्स एंड एवरीवन एल्स हु जॉइंड अस टुडे। थैंक यू फॉर टेकिंग आउट टाइम ऑन अ फ्राइडे इवनिंग टू पार्टिसिपेट इन दिस इवेंट। I had a great time listening to everybody and I'm sure that we have a lot to think about and reflect on after today's discussion. Please, ma'am, ek cheez aur bolna chahungi. Jab ye hartal hui thi na, pehli wali jo hartal hui thi jisme ladkiyan gayi thi, kam se kam 300 ke aas paas hi, usse zyada hi hongi wo ladkiyan, to us time pe jo unka co-founder hai usne promise kiya tha ki koi bhi ladki block nahi hogi, अब के बाद उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, अगर जो कोई रेटिंग गिरती है या कुछ भी होता है तो उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, मगर अब से कोई भी लड़की ब्लॉक नहीं की जाएगी। ये उन्होंने लाइव जाके दिया था इंटरव्यू टीवी पे। बहुत ज्यादा शॉकिंग बात बताई हमने और आपने हमें, और बहुत दुख की भी बात है। मैं बिल्कुल आपकी भावनाओं को समझ रही हूँ। ये बातचीत बिल्कुल हम जारी रखेंगे।
इस मीटिंग के बाद भी. टिल देन आई वुड प्लीज आई वुड काइंडली आस्क यू ऑल टू सपोर्ट आवर वर्क. इफ यू वांट अस टू कीप फाइटिंग फॉर डिजिटल लिबर्टीज, कंसिडर डोनेटिंग टू अस एंड बिकम एन IFF मेंबर टुडे. For more details on how you can help us, please go to internetfreedom.in/donate. I would once again like to urge you all to donate to us to help sustain our fight for internet freedom. Thank you all for joining today. Have a great day. We can end the live stream now, Shivani. And yes, have a great weekend actually. Okay, we're not live anymore, folks. Okay. Thank you.